तेरी जेब में क्या है? क्या है इसमें? निकाल इसे। अरे कुछ नहीं है, घबराओ मत। ये 2 AI टूल्स है। नंबर 1, इस AI टूल से आप फ्री में साउंड इफेक्ट्स जनरेट कर सकते हो। जैसे मैंने ये वूश लिखा और जनरेट, इसने 5 तरह के वूश साउंड इफेक्ट्स बना दिए। इसमें हर महीने हमें 50 फ्री क्रेडिट्स मिलते हैं। नंबर 2, आप जब स्टॉक इमेजेस डाउनलोड करते हैं तो ऊपर वाटरमार्क होता है और वाटरमार्क हटाने के पैसे मांगते हैं। तो आप यूज करो nomorcopyright.com। इसमें आप अपनी कोई भी इमेज अपलोड करो जो पेड है, और जैसे आप जनरेट पे क्लिक करोगे ये उसे मिलती जुलती इमेज बिना वाटरमार्क वाली बना देगा। दोनों ये टूल्स के लिंक मेरे ब्रॉडकास्ट चैनल में है। अब मैं ये राजस्थानी भाइयों के साथ डांस कर लूं, आप फॉलो कर लेना।